हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन रट्टा जौनपुर। आज हम लोग इपिका 30 या 200 डॉक्टर ई.बी. नैस के होम्योपैथिक रीडर्स नैस बुक के सिम्टम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। लगातार मितली आना, उससे कोई मितली आने से कोई राहत नहीं मिलता है। बहुत सी तकलीफ़ों में कोई राहत नहीं मिलता है। Headache as if bruised all through the bones of the head। सिर के हड्डियों में दर्द होता रहता है, जैसे कुचला गया हो, जैसे चोट लगा हो। चोट लगने के बाद जिस तरह से दर्द होता है उसी तरह से दर्द होता रहता है। डाउन इनटू रूट ऑफ टंग, जीभ के जड़ तक दर्द होता रहता है और मितली बार बार आती रहती है। स्टूल एज इफ फर्मेंटेड, झागदार स्टूल टट्टी आती रहती है, जैसे दूब घास के हरे रंग की तरह से। विथ कोलिक एंड नाजिया, पेट में दर्द और मरोड़ और मितली के साथ टट्टी होती। इसमें LO200, एलस्टोनिया 30 या 200, चाइन 30, चिलिडोनियम क्यूब,